तो कुछ रोड काफ़ी मैंने डिस्टेंस लगभग 10 से 15 किलोमीटर मैंने कवर कर लिया है। अभी थोड़ा सा और बचा है, शायद यहाँ से 6-7 किलोमीटर और बचा है, फिर आ जाएगा टाउन। फिर उसके बाद वहाँ से फिर टाउन में मैं सोच रहा हूँ वहाँ पे रुकूंगा थोड़ा सा रेणुकूट में, देन वहाँ पे कुछ पानी वानी पीते हैं, थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, तब फिर निकल जाएंगे। देखते हैं टाइम जैसा होगा। फिर रेणुकूट के आगे भी फिर से जंगल मिलने वाला है 30-40 किलोमीटर, तो देख लेंगे, अगर मन करेगा थोड़ा रेस्ट कर लेंगे, नहीं तो निकल जाएंगे ऐसा ही, क्या प्रॉब्लम है। गाड़ी बहुत सारी आ रही है भाई, जब तो बहुत रिस्क है। आराम से गाड़ी चलाओ, वैसे ही फ़ायदा है। बहुत तेज़ आप रस करोगे, ज़िंदगी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, रस ज़्यादा करने से कोई फ़ायदा नहीं है। 50-60 चलो ओके है, 50-60 भी बहुत ज़्यादा है। वहाँ पर लगा था बोर्ड की 40 ऊपर नहीं जाना है, बट मैं यहाँ पे थोड़ा सा नहीं करना चाहिए ऐसा। फिर भी 50-60 अब जा सकते हो, उससे ज़्यादा इश्यू नहीं है। रोड भी अच्छा है, बट थोड़ा सा मोड़ है आगे, ब्लाइंड मोड़ है, मतलब बोल सकते हो ब्लाइंड टर्न है, कुछ दिखता नहीं है। पीछे से मेरी ट्रक आ रही है, इसको मैं पास नहीं दे सकता। अब चालू हो गया है शहर में, भी लग रहा है अब आने वाला है रेणुकूट शायद। तो इतना ट्रैवल करने के बाद फाइनली मैं रेणुकूट पहुंच चुका हूँ शायद, मुझे भी क्लियर नहीं हो रहा। क्लियर हो गया बिकॉज वो रेहन बांध दिख रहा है यहाँ से, मैं दिखाता हूँ पास से। तो रेणुकूट निकल गया। रेणुकूट खास नहीं था, बहुत ज़्यादा जाम है, बहुत ज़्यादा धूल था वहाँ पे, बड़ी इशू हुई है। और क्या बताएं वहाँ के बारे में, कोई लोग मास्क नहीं लगा रहा है, कोई सेफ्टी नहीं लग रहा है कि लॉकडाउन ख़त्म ही हो गया है। कुछ समझ में नहीं आ रहा लोग कैसे मैनेज कर रहे हैं अपने आप को। गाइडलाइंस माननी चाहिए। इनका कहना है कि हमारा एक भी मामला नहीं है, एक भी मामला नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि आपको सेफ्टी नहीं रखना है, आपको पूरा सेफ्टी रखना है। लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, पता नहीं, गवर्नमेंट को थोड़ा समझाना चाहिए। और यहाँ पे रोड का हाल तो आप देख ही रहे हैं क्या है, मतलब इतना ब्लाइंड टर्न, मतलब देखिएगा टर्न कितना ले रहा हूँ मैं, क्या टर्न है यार, मतलब सामने कुछ नहीं दिख रहा। अब सामने रास्ता गायब है, अब यहाँ से मुझे टर्न लेना है, बिल्कुल ब्लाइंड टर्न, कुछ नहीं दिख रहा सामने। अब पेड़ तो बड़े बड़े हैं भाई, कोई दिख भी नहीं रहा इधर। आवाज़ बिल्कुल बस मेरी गाड़ी की आ रही है और किसी की नहीं। तो ये हालत है यहाँ पे। तो अच्छा लग रहा है चला के बाइक, थोड़ा सा बस सैड फील कर रहा हूँ वही रेणुकूट वाले मामले से कि वहाँ लोग इतना केयरलेस क्यों हैं। ये थोड़ा सा गलत लगा मुझे, पता नहीं, अच्छा नहीं फील कर रहा है थोड़ा सा। तो लोगों को ध्यान देना चाहिए। लॉकडाउन खुल गया, इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी करेंगे। मैं सोचा वहाँ पे कुछ खाऊंगा, कुछ थोड़ा बहुत पानी वानी पी के, फिर कोल्ड ड्रिंक पी के फिर निकलूँगा। मन नहीं किया, मतलब मन किया कि यार लोग इतना केयरलेस क्यों हैं। खैर कोई नहीं, आगे का सफ़र हम लोग जारी रखते हैं। तो देखिए कितने बड़े बड़े पहाड़ के ऊपर पेड़ लगे हुए हैं, मतलब मज़ा आ रहा है। टर्न तो देखिए यार, क्या टर्न है। अब ज़्यादा टाइम तक मैं नहीं कर पाऊँगा बिकॉज मौसम हो रहा है ख़राब, और मुझे थोड़ी सी गाड़ी को करना पड़ेगा तेज, क्योंकि ये टर्न टर्न टर्न। लेकिन नज़ारा तो बहुत VIP है बॉस। अब ऐसा नज़ारा हर जगह नहीं मिलने वाला मौका बार बार करने का, तो अच्छा लग रहा है। हालांकि अभी तो उत्तर प्रदेश परिवहन आ रही है। हालांकि मैं कहीं बाहर तो नहीं गया हिल स्टेशन पे, पर मुझे ये भी किसी हिल स्टेशन से कम नहीं लगता। बाइकिंग करिए, ऑफ रोडिंग भी कहीं कहीं बीच में है, मतलब रोड बिल्कुल ख़राब है, रोड बिल्कुल ख़राब, मतलब ऑफ रोडिंग। अब रोड से ऑफ नहीं जाएंगे, रोड रहेंगे हाईवे पे, बट व्हेन रोड इज़ ख़राब तो आप कह सकते हैं दिस इज़ ऑफ रोडिंग। तो ऐसे इट इज़ ऑफ रोडिंग। कोई नहीं, अपनी अपनी सबकी विचार है, विचार। अब यहाँ से 27 किलोमीटर और रह गया है अनपरा, उसके बाद दैन 30 किलोमीटर और मेरा जहाँ मुझे जाना है डेस्टिनेशन, दैन सारा कुछ कवर हो जाएगा। इधर से जाता है रिहंद, रिहंद का नाम सुना होगा, जहाँ पे बिजली प्लांट बनता है, यही था वो। तो वो रास्ता जाता है रिहंद के लिए। और पहले हमारे स्कूल से सब लोग आते थे पिकनिक के लिए यहीं पर रिहंद बांध में, जहाँ बिजली पैदा होती है। ऐसा कुछ लोग ऐसा ही आते थे घूमने। हालांकि अभी तो पूरा शांत है, नहीं तो गाड़ी बहुत ज़्यादा। हाँ, एक चीज़ और बताना था, मतलब रेणुकूट में कुछ लग ही नहीं रहा था कि जाम है, ना कोई मास्क लगाया है, पूरा नॉर्मल सा। इतना जाम बॉस, इतना जाम। पहाड़ में कुछ लोग रहते हैं और जाम तो इतना लगा है, पूछो मत, जाम था। बाकी पहाड़ देखिए, पहाड़ के बीच में से रोड कैसे कैसे काट के बनाया गया होगा रोड, मस्त है ना। कितना मेहनत लगाया पहले समय में, कितना लोग मेहनत करके बनाया। कितना बड़ा पहाड़ है, पूरा पहाड़ को काट के बनाया गया। इधर भी इतना बहुत बड़ा पहाड़ है, इधर भी, एंड इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल, क्वाइट ब्यूटीफुल,
क्वाइट ब्यूटीफुल मतलब क्या होता है मालूम नहीं, बस बोल दिया, तो ज़्यादा इंग्लिश नहीं आती। बाकी ये देखिएगा सीनरी, मतलब है क्या बॉस। ये रिहंद बांध का जो है ना पुल है, ब्रिज है। बाकी सामने का सीन तो देखिए बॉस, मालूम नहीं चल रहा रोड किधर है। और ये अपना रिहंद बांध, अभी मैं रुक के दिखाता हूँ आराम से फिलहाल आप, मतलब ये व्यू देखिए बॉस, क्या व्यू है, क्या व्यू है कसम से, अनबिलीवेबल, मज़ेदार, मज़ा आ गया बॉस। मौसम भी उसी हिसाब से। यहीं से जस्ट कुछ पुलिस वाले गए, पूछ रहे क्या कर रहे हो बीच पे बैठ के। मैं बोला बस जा रहा हूँ, कहीं आगे जा रहा हूँ। लोग सोचे कहीं ये मस्ती उस्ती करने आया होगा, पिकनिक उकनिक के लिए, तो कुछ ऐसा नहीं था, बस जा ही रहे हैं। बाकी सीन देख लीजिए बॉस, क्या सीन है। अब इधर से जाने वाले हैं, देखेंगे क्या क्या है इधर। बाकी आपको मेन चीज़ जो दिखाना था, पीछे का देख लीजिए, मेन चीज़ जो दिखाना था आपको रिहंद बांध दिखाना था। यहाँ पे बिजली उजली कैसे पैदा होता है मैं दिखाता हूँ बैक कैमरे से। ये है रिहंद बांध और पानी अभी भी यहाँ पे है, और ये हाइड्रो वो है, मतलब वाटर से बिजली पैदा की जाती है पूरा। ये है रिहंद बांध, यहाँ से लेके यहाँ तक लंबा चौड़ा। बचपन में हम लोग थे तो यहाँ पिकनिक के लिए लाया जाता था स्कूल से, दिखाने के लिए कि कभी घूमने के नाम पे रिहंद बांध घुमाने के लिए लाया करते थे लोग। तो एक बार ध्यान से देख लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। और बगल में सियाई सब का कुछ कैंप वैम्प है, यहीं पे कुछ रहते हैं सियाई सब वाले, तो यही सारा कुछ है। चलते हैं देन। तो अपना सफ़र फिर से हो गया स्टार्ट। तो वहाँ पर रुके थोड़ा सा रिहंद बांध के पास फ़ोटो वोटो खींचने के लिए। ओके, फिर से हो गया स्टाफ। यहाँ पर लगा है वार्निंग, कृपया धीरे चलें, बिकॉज आगे रास्ते के पास तीव्र मोड़ है, मतलब खतरा है। तो खतरा अपन को मोड़ नहीं लेना है, अपन को आराम से चलना है। और कुछ सीन को रिकॉर्ड करना है बाद में देखने के लिए, क्योंकि मज़ा आता है और आप लोग को दिखाने के लिए। और मेरा ये फर्स्ट, तो मैं अगेन बोल रहा हूँ, लोग बोलोगे कितने बार बोल चुका, मेरा फर्स्ट बार मोटो ब्लॉगिंग है। बहुत सारी चीज़ें मुझे नहीं आ रही होंगी, मेरे पास इक्विपमेंट भी नहीं है, मैं ऐसे ही करता हूँ। यहाँ पे वन देवी मंदिर है माता जी का, चाहे वो आशीर्वाद बनाए रखिए कि आगे रास्ता मेरा कंप्लीट हो जाए। भाई मेरा स्टैंड लग गया था, इसलिए फ़ोन मुझे नीचे, मेरा स्टैंड लगा हुआ था इसलिए मुझे अचानक से फ़ोन को नीचे करना पड़ा। और भैया थे, उन्होंने बताया स्टैंड लगा हुआ। मैंने बोला थैंक यू भैया, आपने बता दिया, उसके लिए शुक्रिया। और मेरे इस केयरलेस, मेरे लापरवाही के लिए मुझे 2 थप्पड़ मारे जाएं। और मेरे इस तरफ से गाड़ी चलाने के लिए भी 1 थप्पड़ मारा जाए जोर से। इस लापरवाही के बाद मैंने फिर से लापरवाही स्टार्ट करने की कोशिश की थी, पर मैंने अपने आप को रोक लिया। और फिलहाल चलते हैं आगे के ब्लॉग में। तो अगेन लिखा हुआ है तीव्र मोड़ है, कृपया धीरे चलें। ये गवर्नमेंट का सलाह है, उसको मानिए आराम से। गाइडलाइंस को वैसे लोग मानते नहीं है, हमारा इंडिया है ना, इंडिया में लोग फॉलो नहीं करते। सारा सेंस लगा कर लिखा गया भैया जी। अगर कहीं लिखा है 40 किलोमीटर तो समझ लो कि इतने स्पीड से चलना है तेरे को, क्योंकि वो मोड़ है वहाँ पे लगता है सेंट्रीफ्यूगल। जो फिजिक्स वाले हैं उनको मालूम है, अभिकेंद्रीय बल, इंग्लिश में बोले तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है, जिसकी वजह से गाड़ी खींचती है। तो हमें उसी स्पीड से चलना चाहिए, बिकॉज जो इंजीनियर लोग रहते हैं वो एक स्पीड मार्क देते हैं कि इतना स्पीड से आप जाओगे तो आपकी गाड़ी स्लीप नहीं करेगी या फिर डिसबैलेंस नहीं होने वाली है। तो इन चीज़ों को हमें हमेशा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हम लोग ध्यान नहीं देते, बिकॉज हम इंडिया में रहते हैं और इंडिया के लोगों का नाम ही है रूल तोड़ना। लोगों का काम ही है रूल तोड़ना, रूल नहीं तोड़ेंगे तो वो इंडियन नहीं कहलाएंगे, ऐसा लोग सोचते हैं। तो फिलहाल हमें रूल को फॉलो करना है, बिकॉज हम लोग पढ़े लिखे हैं, और अगर हम फॉलो नहीं करेंगे तो कोई और कैसे फॉलो करेगा। तो हमें फॉलो करना चाहिए और लोगों को बताना चाहिए कि हमें रूल को फॉलो करना चाहिए। ये आपके लिए बनाया गया है। बाकी गवर्नमेंट को इससे क्या फ़ायदा कि आप किसी डेस्टिनेशन पर 5 घंटे में पहुँचो चाहे 2 घंटे में पहुँचो, उससे गवर्नमेंट को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला कि आप 40 से चलो या 30 को। ये फ़र्क तब आपको पड़ेगा जब आपके साथ कोई दुर्घटना घटेगी। तो गाइडलाइंस को फॉलो करिए, गवर्नमेंट का इसमें कोई फ़ायदा नहीं है, सारा फ़ायदा आपके है, आपके लिए परेशान है गवर्नमेंट। तो बी फोकस। हाँ, सबसे बड़ी बात है, सबसे एक चीज़ बताता हूँ डेंजर चीज़, ये जो मोड़ सामने दिख रहा है ना, ये पता नहीं कि मेरी बाइक बहुत ज़्यादा खींचती है, लगता है कि मैं नीचे चला जाऊँगा, बिकॉज बहुत ज़्यादा खाई है उधर, शायद मैग्नेटिक फोर्स काम करता है। यो
पता नहीं मुझे हर बार गाड़ी ना उधर टर्न लेती है, लगता है कि उधर जा रही है, बट अभी मैंने सीख गया, एक्सपीरियंस हो गया कि इधर आना है तो आराम से जाना है, नहीं तो फटने वाली है, मतलब फटने वाली है। तो मेरे इस बदतमीज़ी के लिए मुझे माफ़ किया जाए। कभी कभी लफ्ज़ में अटफट आ जाता है जो कि हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ये हमारे सेहत के लिए ठीक नहीं है, सेहत के लिए नहीं, हमारे संस्कार के लिए, संस्कृति के लिए ठीक नहीं। हालांकि बोलता है बच्चा लोग हम तो कॉलेज बॉय हैं, अटफट बोलेंगे, बट हम तो अभी कॉलेज बॉय नहीं रहे, फिर भी बोल सकते हैं, इतना तो मिलना चाहिए छूट भाई, ज़िंदगी या जियो ना, इसमें कुछ गलत बात नहीं है, बट हाँ आपकी जो फ्रीडम है आपके नाक तक है, याद रखिएगा। क्या रोड है, क्या रोड। तो काफ़ी डिस्टेंस ट्रैवल कर लिया है मैंने, पहुंचने में बहुत टाइम है, लेकिन हालत मेरा हो गया है ख़राब, और रोड भी हो गया है ख़राब, ख़राब रोड हो गया है ख़राब, क्या किया जाए। मेरे रस के कमल तेरी पहली नज़र, जब नज़र से मिलाई मज़ा आ गया। तो आप लोग मेरे फटे हुए आवाज़ से हंस लीजिएगा, आवाज़ ही ऐसा, माफ़ करिएगा आपके कान को बहरा करने के लिए, ये तो काफ़ी है। हाँ तो काफ़ी लंबा हो गया रूट ख़त्म नहीं हो रहा है, और गड्ढे गड्ढे गड्ढे, इतने सारे गड्ढे की पूछिए मत। अच्छा एक बात पूछना था, हम लोग बचपन में जब पढ़ते थे ना लाइब्रेरी में जाकर स्टोरी वाली बुक, उसमें ये क्यों लिखा होता था, बहुत समय पहले एक जंगल में शेर रहता था, फिर इंग्लिश में पढ़ो तो अ लॉन्ग टाइम एगो, हजारों साल पहले, मतलब हजारों साल पहले क्यों रहता था, अब नहीं रहता। अब भी तो कहानी बन सकती है, हजारों साल बोलता था, ये कई साल बोलता था, 10 साल 20 साल 25 साल, तो ये मुझे नहीं समझ में आता, किसी को मालूम है तो कमेंट करिएगा। लेकिन मज़ा बहुत आता था। बहुत समय पहले एक जंगल में एक शेर रहता था, वो वहाँ का राजा हुआ करता था, गिलहरियाँ वो तो जो भी हो, मज़ा बहुत आता था कि चाहे शेर रहे चाहे भालू, खूब मज़ा आता था कहानियाँ सुनने में, एडवेंचर्स वाली। और एक चीज़ और आपको इंटरेस्टिंग बताता हूँ, मैंने बचपन से मुझे ना जहाँ पे बहुत सारे जंगल वंगल हो वहाँ रहना बड़ा पसंद है। जैसे नीचे तक है ना गड्ढे वड्ढे हैं, खूब बड़े बड़े जंगल और नीचे खाई हैं, उस खाई में ना घर बना के रहने में बड़ा मज़ा आता होगा। मेरा बहुत मन है ऐसा कुछ करने का, कभी टाइम मिलेगा तो करेंगे कैंपेनिंग वगैरह। तो फाइनली मैं अपने रूम पे पहुंच गया हूं और नहा वहा के कुछ फ्रेश फील कर रहा हूं और सुकून मिल रहा है। बहुत लंबा टाइम लग गया आने में, काफ़ी लंबा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ा, आपको पहाड़ी सब दर्द करने लगा था। फाइनली पहुंच गया और इस बाइक से मैंने 220 किलोमीटर ट्रैवल किया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो यही सारा कुछ था आज का ट्रैवल, और मैं इस ब्लॉग को अपलोड करने जा रहा हूँ, जल्दी ही हो जाएगा अपलोड, शायद आप तक पहुँचते 2-3 दिन लग जाइए ब्लॉग। बट इन्जॉय करिए। थोड़ा सा आवाज़ वाला प्रॉब्लम है, उसमें आवाज़ थोड़ा अच्छे से नहीं आ पाया है, उसके लिए सॉरी, बट आप लोग सीन देख के शायद कंप्रोमाइज़ कर लें। सीन थोड़ा अच्छा था, रोड और फर्स्ट टाइम था तो उतना मैंने अच्छे से स्टेबिलिटी भी नहीं मेंटेन कर पाया, तो बस हो गया। तो अच्छे से रहिए, स्टे सेफ रहिए। अभी मैं थोड़ा चलता हूँ, कुछ काम कर लेता हूँ, दैन फिर मिलते हैं।